ये कलिंदी कुंज का जमुना वाला पुल है। यहाँ आप देख सकते हैं कितनी बाढ़ आ रखी है जमुना जी में। शमशान घाट पूरा डूब गया है, खादर वाला। जमुना जी पूरे उतने उफान पे हैं। यहाँ जमुना से किनारे पानी पूरा बह गया, पूरा भर गया जे कॉलोनी साइड में। इधर देख सकते हैं ये सुपर नोवा बिल्डिंग है।